गाइस 24 अक्टूबर को ऑनर ने लॉन्च कर दिया है अपना नया फ़ोन ऑनर 8X इंडिया में, जो कि ये रहा। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये काफ़ी किलर है, वैसे बता दूं मैं। इसका डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है, नॉच डिस्प्ले, बड़ा डिस्प्ले, बैटरी है अच्छी, और क्या क्या नया है, बिल्कुल नया क्रेन, नया प्रोसेसर 750। तो चलिए दोस्तों करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या देता है आगे ऑनर एक्स। वैसे इसका बॉक्स काफ़ी बड़ा है, ऑफकोर्स फ़ोन बड़ा होगा तो बॉक्स बड़ा होगा। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट अप। तो ये रहा हमारा बॉक्स। इसमें कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है यहाँ पर। मैंने इसे अमेज़ोन से खरीदा था, तो इसमें अमेज़ोन क्योंकि एक्सक्लूसिवली अमेज़ोन पे मिल रहा है, इसलिए अमेज़ोन का इसमें दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं। और फिर यहाँ पे पीछे इसके दिए हुए हैं कुछ नॉर्मल इसके इन्फॉर्मेशन। ऑक्टा कोर CPU, 4GB रैम, 64GB रोम, 16.5 सेंटीमीटर डिस्प्ले, फुल HD प्लस डिस्प्ले स्क्रीन ऑफ कोर्स, एंड सपोर्ट वोल्ट 4G वोल्ट ये सपोर्ट करता है। 3750 mAh बैटरी, वो भी बहुत अच्छी चीज़ है। तो चलिए गाइस इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आता है ऑनर 8X। तो दोस्तों गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पे दिख जाता है हमारा फ़ोन, पहले रखा हुआ हमें अपना फ़ोन दिख जाता है। और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, काफ़ी डिज़ाइनर है, अच्छा भी है। चलिए इसे हम देखते हैं, बाद में रखते हैं हम साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या प्रोवाइड है। तो बॉक्स के अंदर हमें पहले दिख जाता है ये बॉक्स, एक और कंटेनर बॉक्स के अंदर बॉक्स, और ये रहा हमारा चिप जिससे हम सिम्पली यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें हमें मिला एक कवर काफ़ी अच्छा है, ठीक ठाक कंडीशन में है, रबड़ का है, अच्छा है। देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो ये रही हमारे पास स्टार्टअप गाइड हमें मिल जाता है यहाँ पे। इसके बाद और फिर इसके बाद हमारे पास बचा है वारंटी कार्ड और वारंटी कार्ड, और अंदर बैटरी और केबल वही है। आइए हम लोग देख लेते हैं बैटरी इसमें कितना लगा है। तो दोस्तों इसमें बैटरी लगा हुआ है 100-250 वोल्ट की बैटरी है। आउटपुट है 5V=2V, मेड इन चाइना। हाँ गाइस मैं बताना भूल गया, एक तो ऑनर 8X का ये मुझे नहीं समझ में आया आखिर ये मेड इन चाइना क्यों है, क्योंकि मेड इन ऑनर 9 हमने अनबॉक्सिंग कर चुका और ये मेड इन इंडिया इस पर लिखा हुआ था, मेड इन इंडिया बड़ा मेड इन इंडिया। पर हमें नहीं पता कि पता नहीं क्यों, लेकिन ऑनर 8X मेड इन चाइना, इसके चार्ज पे भी चाइना लिखा है, इसके बॉक्स पे चाइना लिखा है, मैं भी दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों चलिए आइए हम लोग आते हैं अपने सेट की तरफ। तो ये रहा हमारा सेट, इसे रखते हैं साइड में बॉक्स को, और ये रहा हमारा सेट। तो दोस्तों ये है सेट हमारा, काफ़ी शाइनी है, और इस पर देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑनर, यहाँ पे इसमें लिखा हुआ आप देख सकते हैं ऑनर, काफ़ी शाइनी है। AI कैमरा, या देखिए आप देख सकते हैं AI कैमरा इस पर लिखा हुआ है, और साथ ही साथ इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे मेड इन चाइना। ये थोड़ा कुछ भारी है मेरे हिसाब से, 0.72 kg इसका वेट है, आई डोंट नो वाई, और इसमें वोवे टेक्नोलॉजी। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं, देखने में रियली कूल है। यहाँ पे साइड में पावर बटन है, और यहाँ पे सिम कार्ड ट्रे है, नीचे स्पीकर्स और हेडफोन जैक और चार्जर पॉइंट और स्पीकर सारे सब कुछ दिख जाते हैं। हमें आगे का नॉच काफ़ी बड़ा है, डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है इसका, आप देख सकते हैं। और हम इसे ऑनर 9 से कंपेरिजन भी करके देखेंगे। तो चलिए इसको देखते हैं, इसे ओपन करने में क्या होता है। मैं इसे ज़्यादा ओपन करने देखते हैं क्या मिलता है हमें अंदर। इसमें बैटरी होनी चाहिए, अच्छा आएगा। आई डोंट थिंक सो, बैटरी देखिए ऑन होता है। दोस्तों ये ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये ऑन हो गया, काफ़ी बड़ा स्क्रीन है, पकड़ने में मज़ा आ रहा है, पीछे से भी काफ़ी अच्छा लुक है इसका, आप देख सकते हैं। बस मेड इन चाइना है, थोड़ा सा प्रॉब्लम। और सब ठीक है, मेटल बॉडी है, आप हम इसकी ड्यूरेबिलिटी टेस्ट नहीं कर सकते हैं, पर काफ़ी अच्छी मेटल बॉडी है। देखते हैं क्या, ये देखिए दोस्तों ये अनलॉक हो चुका है। तो देखते हैं अनलॉक करके ओपन हो गया। ये देखिए इसमें कुछ ऐप्स दिए थे, प्रोवाइडेड ऐप्स हैं, और उसमें लॉट्स मोबाइल इंस्टॉल है, फेसबुक इंस्टॉल है पहले से, और इसमें वीडियोस में कुछ है। इसमें म्यूज़िक आई, देखते हैं म्यूज़िक कौन सा है, और इसमें ऑनर का म्यूज़िक अपना सॉन्ग। स्पीकर इसका काफ़ी अच्छा है, इसमें इसकी स्पीकर दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा दिया है ऑनर ने, और इसके आप स्पीकर का आवाज़ सुनिए। ये रहा ऑनर का, तो गाइस यही था ऑनर का सॉन्ग,
और देखिए आइए हम लोग देखते हैं इसके अंदर और क्या प्रोवाइड किया गया सेटिंग्स में जा कर के। ये हम जा रहे हैं सेटिंग्स में और हमें यहाँ पे मिल जाता है नीचे सिस्टम में हमने क्लिक किया, देन अबाउट फ़ोन। तो दोस्तों ये देखिए गाइस, हमें यहाँ पे जनरल इन्फॉर्मेशन लिखने मिल जाती है देखने को। ऑनर 8X मॉडल नंबर दिया हुआ, ब्ला ब्ला ब्ला। एंड्रॉयड वर्जन 8.2.0 काफ़ी अच्छा एंड्रॉयड वर्जन है। IMEI नंबर भी दिया हुआ है और CPU इसमें दिया है हीलियो किरिन 710 जो कि लेटेस्ट केन प्रोसेसर है दोस्तों। ये काफ़ी अच्छा ऑनर ने दिया। 15,000 रुपीज़ में ये मोबाइल काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल जाता है। ये समय सेल पे जाता है दोस्तों, आते ही लॉन्च होती है ये सेल पे मिलने लगा है फॉर 15,000 का। 1 ईयर्स की प्राइस है 18,000। अच्छा है और आज लास्ट डे है इसके सेल का। तो दोस्तों और आज इसमें देखिए इसमें दिखा है रैम 4GB रैम का ये सेट है। इसमें 2 वेरिएंट्स में आते हैं, 4GB और 6GB रैम में। 3GB नहीं प्रोवाइड करा, जो कि आजकल बहुत सारे फ़ोन नहीं प्रोवाइड करते हैं। इसमें एंड्रॉयड का पैच लिखा हुआ कब ये इंस्टॉल किया था, तो 1 सितंबर दोस्तों इसमें लिखा हुआ आप देख सकते हैं। इसमें काफ़ी सारी जनरल इन्फॉर्मेशन दी हुई है। ये ऑनर 8X AI कैमरा भी हम लोग टेस्ट करते हैं, देखते हैं कैमरा क्या है। इसमें ग्लास बॉडी है, काफ़ी अच्छा बॉडी है। पूरा बैक दिख रहा है, पूरा रिफ्लेक्शन हमें दिख रहा है अच्छे से, आप भी देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसमें आगे क्या है। हम करते हैं यहाँ से बैक और फिर यहाँ पे कुछ गेम्स हैं, कुछ ऐप्स प्रोवाइडेड हैं इसमें। इधर आ जाता है आपका गूगल, यूट्यूब भी है इसमें दोस्तों। ये रहा कैमरा देखिए दोस्तों, इसमें बहुत अच्छा आप देख सकते हैं। इसमें कैमरा इसका काफ़ी अच्छा दिया है। और इसमें देखिए मोड्स काफ़ी सारे हैं दोस्तों। नाइट मोड, इसमें देख सकते हैं आप नाइट मोड भी है। इसमें ये नाइट मोड नया है जो ऑनर लॉन्च किया है। नाइट मोड काफ़ी अच्छा है, मैं भी यूज़ कर चुका है इसे। ऑनर 9 में ये नहीं था पर मैं इसे यूज़ कर चुका हूँ, काफ़ी अच्छा। Huawei P20 Lite मैंने इसे यूज़ किया, काफ़ी अच्छा मोड है। रात में आपको ईजिली आप इससे फ़ोटो खींच सकते हैं। फ़ोटो मोड, वीडियो मोड और मोर में देख लीजिए दोस्तों, आपको प्रो वीडियो मोड मिलता है, या लेंस मिल जाते हैं, फिल्टर और HDR तो आजकल वैसे काफ़ी मोबाइल मिलता है। तो ये था ऑनर 8X दोस्तों। इसका स्क्रीन काफ़ी बड़ा है, आप देख सकते हैं। 16.5 का रेशियो है। इस पर आप गेम्स आराम से खेल सकते हैं। और इसमें थीम्स में कुछ दिया हुआ आप देख सकते हैं, यहाँ पे थीम्स का है। इसमें और देखते हैं हम ऐप क्या इसमें प्रोवाइडेड है। इसमें कुछ ऐप्स हैं जैसे पार्टी मोड बाकी सब किसी फ़ोन ने नहीं दिया है, ऑनर ने अपने निकाला पार्टी मोड। आई डोंट नो व्हाट इट इज़। और हेल्थ मोड है इसमें। देन आइए हम देखते हैं इसका गूगल पे यूट्यूब चला करके, यूट्यूब पे। सो गाइस देख सकते हैं आप, ये रहा यूट्यूब। हाँ यूट्यूब खुल चुका है गाइस, आइए देखते हैं। ये रहा यूट्यूब। आइए हम देखते हैं अपने कुछ वीडियोस। इसका रेशियो काफ़ी बड़ा है, ये देखिए आप देख सकते हैं। It has arrived today only. The condition of this, the packaging is very good. You can see. काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है और the packaging is very good. अच्छा चल रहा है, इजी चल रहा है। इसमें सबसे बड़ी बात है दोस्तों जो इसमें ऐड किया है ऑनर ने, वो है जिसमें 2 सिम आप लगा सकते हो, वही 4G वोल्ट 4G आराम से चला सकते हैं। इसमें ट्रिपल सिम कार्ड स्लॉट है। आइए मैं दिखा देता हूँ आपको इसका सिम कार्ड स्लॉट। तो ये रहा, आप मोबाइल तो देख ही चुके हैं। इसमें आइए हम देख लेते हैं कुछ मोबाइल, इसमें कुछ गेम्स हैं, तो आइए गेम्स देख लेते हैं। इसमें पहले से जो इंस्टॉल गेम्स है वो है लॉर्ड्स मोबाइल। तो देखते हैं इसे चला करके। और ये पहले अपग्रेड मांग रहे हैं क्योंकि पुराने वर्जन ऑफ कोर्स अपग्रेड मांग रहा है। देखते हैं अपग्रेड का कैसे। ओके एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू ओके गॉट इट। इसमें ये अपडेट करा तो इसे हम बाद में देखते हैं तो फ्रेंड्स। और देख सकते हैं आप इसमें बाकी सब गैलरी में कुछ है नहीं क्योंकि ये बिल्कुल नया है। अभी मैंने इसे अभी अनबॉक्स किया है। थीम्स में मैं आपको दिखाऊंगा इसमें गेम्स चला के इसके गेम्स का एक्सपीरियंस कैसे। और सबसे बड़ा जो आजकल गेम लॉक कर है वो है पबजी चला के जरूर मैं दिखाऊंगा इसमें। आइए हम देख लेते हैं इसके